أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ماہ رمضان کی یہ بابرکت گھڑیاں مجھ کو اور آپ کو نصیب فرمائی ہیں۔ ماہ رمضان میں ہماری اور آپ کی جو محنت جو کوشش ہوتی اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ سے راضی ہو جائے، اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ اگر ہم اور آپ اپنی بدعملیوں کی وجہ سے اللہ کی نظر میں جہنم کے حقدار ہیں تو اللہ تعالی ہم سے راضی ہو کر اپنے فضل و کرم سے ہمیں جہنم سے آزاد کر دیں۔ یہ ہماری اور آپ کی ماہ رمضان کی عبادتوں کا یہ بنیادی مقصد اور سب سے بڑا یہ مقصد ہوتا ہے، جو کہ صرف ماہ رمضان کا مقصد نہیں بلکہ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے۔ اگر یہ میرا اور آپ کا مقصد ہے تو پھر ساری زندگی کے لیے ایک مسئلہ ہماری اور آپ کی نظر میں بڑا اہم ہے اور ہونا چاہیے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ہم اور آپ گناہ نہ کریں، سب سے پہلے ہم اور آپ اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں، گناہوں سے دور رہیں، گناہوں کا ارتکاب نہ کریں۔ سب سے پہلی کوشش ہماری اور آپ کی یہ ہونی چاہیے۔ اللہ نہ کرے کبھی نفس غالب آیا، کبھی دنیا کے فتنے میں مبتلا ہو گئے، دنیا کی مختلف چیزوں کے ہم اور آپ شکار ہو گئے، تو پھر دوسرے نمبر پر ہماری اور آپ کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ جو گناہ ہو گیا ہے اس گناہ سے فوری طور پر چھٹکارا پایا جائے، اس گناہ سے پیچھا چھڑائیں، اس گناہ کا جو عذاب جو سزا جو اس کی اللہ تعالیٰ کے پاس متعین مجھ پر اور آپ پر آنے والی سزا ہے، اس سزا سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہم اور آپ توبہ و استغفار کرنے کی کوشش کریں۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کی جو صفات بیان کی ہیں ان میں سے اللہ تعالیٰ نے ایک صفت یہ بھی بیان کر فرمائی کہ یہ لوگ توبہ جلدی کیا کرتے ہیں، صرف توبہ کرتے نہیں، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، کہا اللہ نے، یعنی گناہ ہو جانے کے بعد فوری وہ گناہ کو مٹانے کے لیے توبہ کرتے ہیں، گناہوں کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ان گناہوں کی نوزت میری اور آپ کی زندگی اور آخرت کو تباہ و برباد نہ کر دے۔ یہ میری اور آپ کی زندگی میں بہت بڑی فکر ہونی چاہیے۔ لیکن کیا عملاً ہماری اور آپ کی زندگی کا یہی معاملہ ہے کہ ہم اور آپ گناہ کرتے ہیں تو گناہ کرنے سے پہلے بچتے ہیں کیا؟ کیا ہماری اور آپ کی زندگی میں گناہ کرنے کے سلسلے میں جو ڈر ہونا چاہیے کہ گناہ کو گناہ سمجھے، گناہ کا ڈر ہو کہ میں یہ گناہ نہیں کر سکتا، جو ڈر ہونا چاہیے گناہوں سے، آپ اور ہم دیکھیں گے کہ غفلت اور دنیا داری اور دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر اور اللہ کی محبت کم ہو جانے کے نتیجے میں گناہ کو گناہ سمجھنے کا جو درجہ ہے، جو احساس ہے، وہ بڑا کمزور ہے میری اور آپ کی زندگی میں۔ ہمیں کی بہت بڑی تعداد اور کوئی دوسرے کو نہ دیکھیں، ہم اپنے کردار میں دیکھیں کہ آج صبح سے مثال کے طور پر جو گناہ ہم سے ہوئے ہیں ان
गुनाहों के ऊपर हमने और आपने कितनी तवज्जो दी, क्या ये गुनाह करने करते हुए हमारे दिल में मलामत का एहसास हुआ? अगर मलामत का एहसास हुआ तो क्या हम और आपने फौरन अपने आप को रोकने की कोशिश की? क्या हमने अपने आप को गुनाह से अपने आप को मना करने की कोशिश की? आप अपने नफ्स का जायजा लें, पता ये चलेगा कि आमतौर पर हमारी और आपकी जिंदगी में गुनाह करते हुए जो डर होना चाहिए वो डर नहीं। हालांकि आपको मालूम होना चाहिए कि बंदे के सामने गुनाह का मौका हो, गुनाह के असबाब हो, गुनाह करने के लिए साथ कोई रुकावट ना हो, ऐसे मौके पर बंदा गुनाह करने आगे बढ़ भी चुका है, ऐसे मौके पर अगर अपने आप को गुनाह से रोक लेता है, अल्लाह की नजर में बहुत बड़ी नेकी है ये बात। यानी गुनाह का मौका है, कोई रोकने वाला नहीं, लेकिन आप ये सोच कर कि ये गुनाह है, ये अल्लाह को नाराज करने वाली बात है, आप इससे अपने आप को रोक लेते हैं। आप कहते हैं ये रमजान का महीना मैं गुनाहों से बचने की कोशिश कर रहा हूं, रमजान के महीने में मैं रुकूंगा, जिंदगी में भी रुकूंगा, लेकिन कम से कम एक फजीलत वाले वक्त में अपने आप को रोकने की कोशिश करूंगा। ये अपने आप में बहुत बड़ी नेकी। आपने सुना होगा बनी इसराइल के तीन आदमी गार में फंस गए थे, गार में फंस गए और उसके बाद तीनों ने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की। गार में कैसे फंसे? बारिश हुई, गार में पना लेने के लिए गए, एक बहुत बड़ी चट्टान लुढ़कते हुए आई और गार का जो दहाना था, जो दरवाजा था, उस पर बैठ गई। अब अंदर वालों को बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं, चट्टान इतनी बड़ी कि कोई हटा नहीं सकता ताकत लगाकर, और बाहर वालों को तो पता है भी नहीं कि कोई अंदर है जो जाके निकाले, मौत उनकी निगाहों के सामने नजर आ रही है। ऐसे मौके पर वो क्या करते? तीनों अपनी अपनी एक एक नेकी का वसीला देती, अपनी नेकी का हवाला देते, कहते अल्लाह ताला ये नेकी मैंने सिर्फ तेरी रजा और खुशनिंद के लिए की थी, अगर तू मेरी इस राजी से, इस नेकी से राजी और खुश है, अल्लाह ताला आज इस बार से हमें बाहर निकालना। वाकिया सारा आपको मालूम है। उसमें से तीन में से एक ने क्या कहा था? अल्लाह ताला मुझे गुनाह का सारा सारे असबाब मुहैया थे, मेरी अपनी चचाजात बहन से मेरा गलत मामला था, गलत का मतलब मेरी नीयत गलत थी, उस पर मैंने हर तरह से कोशिश किया, कामयाब नहीं हुआ, एक मरतबा वो मजबूर होकर आई तो सारा मामला तय था, मैं गुनाह करने ही वाला था कि उसने कहा इत्तकिल्ला, अल्लाह से डर, तो मैंने अल्लाह तेरे डर से उस गुनाह से अपने आप को रोक लिया। अल्लाह ने उसकी इस दुआ की बरकत से उसको उस गार से बाहर निकाल दिया, बाहर निकाल दिया था, और अल्लाह ने बाहर से बाहर निकलने का रास्ता दिया। तो पहली बात तो ये कि गुनाह से रोकने के लिए जो जज्बा है इसे हमें जिंदा करने की जरूरत है। ये माह रमजान जो मेरी और आपकी तरबियत कर रहा है ना, इस तरबियत में ये तरबियत बड़ी अहम है कि एहसास गुनाह गुनाह करने से पहले जागे, और जब ये एहसास जागे तो मैं और आप अपने दिलो दिमाग पर उसकी दस्तक को सुने, और जब वो दिल में ख्याल पैदा हो, अल्लाह का डर आए, तो गुनाह से अपने आप को रोक ले। ये मेरी और आपकी पहली जिम्मेदारी। और दूसरी जिम्मेदारी मैंने कहा अल्लाह माफ फरमाए फिर भी गुनाह हो जाए, किसी भी किस्म का, किसी को गाली दे दी, जबान को रोके नहीं गाली दे दी, किसी आदमी को अपनी जबान से तकलीफ दे दी, जबान को रोका नहीं किसी आदमी को तकलीफ दे दी, या हमने कोई भी ऐसा गुनाह किया जो गुनाह है, तो तौबा फौरन करें, गुनाहों से तौबा फौरन करें। क्यों भाइयों? आज देखिए गुनाह के सिलसिले में कुछ बुनियादी बातें हमें समझनी पड़ेगी। आज हमारी जिंदगियों में जो बेबरकती है, जो परेशानी है, जो नहुसत है, जो परेशानियां हैं, तकलीफें हैं, इन तकलीफों और नहुसत के पीछे ये बहुत बड़ी वजह हमारे और आपके गुनाह है। ये हम जो तौबा नहीं करते हैं ना, गुनाह कर लेते हैं लेकिन ऐसा होता है गुनाह करने के बाद भूल भी जाते हैं, याद भी नहीं रहता कि हमने कोई गुनाह। आज आप सोचिए पहले मरहले में आप कि सुबह से तो कोई गुनाह किया नहीं होने, लेकिन फिर जरा और कीजिए तो दो तीन गुना याद आएंगे, जरा और बारीकी से एक एक मिनट का हिसाब शुरू करेंगे और 10-12 गुना निकल के आएंगे साथ, जो बताते हैं कि गुनाह करने के बाद हम भूल जाते हैं। भाइयों याद रखो, ये दूसरी बड़ी जिम्मेदारी है कि गुनाह के फौरी बाद तौबा करना चाहिए। एक तो गुनाह नहीं करना चाहिए, लेकिन गुनाह अगर हो गया है तो फौरन तौबा करें, ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी। और हमें तो इस्लाम ये सिखाता है कि हमें गुनाह याद भी नहीं,
तो हम दुआ यूं भी करें अल्लाह तबारक व तआला के पास कि अल्लाह तबारक व तआला मैं उन गुनाहों से तेरी मगफिरत चाहता हूं जो गुनाह मैं जानता हूं और वो गुनाह जो मैं नहीं जानता मैं भूल गया हूं तू याद रखे हुए है अल्लाह ताला उन गुनाहों से भी मैं मगफिरत चाहता हूं। दुआ करने के जो तरीके सिखाए गए उनमें से ये तरीका बताया गया कि हम और आप ये भी दुआ करेंगे अल्लाह ताला जो गुनाह मैंने किया और मैं नहीं जानता हूं लेकिन तू तो जानता है मेरे हर गुनाह को तो वो गुनाह भी तो बख्श देना वो गुनाह भी माफ कर देना। ये हम और आपको दुआ करनी चाहिए। ये इस्लामी शरीयत मुझको और आपको सिखाती है और आज ये बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि मेरी और आपकी जिंदगी की एक बहुत बड़ी सच्चाई ये है कि हम और आप गुनाहों से फौरन तौबा नहीं करते। क्यों? बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि गुनाह करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला सजा आखिरत में देगा, अल्लाह ताला जहन्नम में जलाएगा, अल्लाह तबारक व तआला कब्र में अजाब देगा, अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में दाखिले से रोक लेगा। हाँ ये सच है, ये जितनी बातें कही गई ये सब सच है, ये सब होगा। अगर आदमी गुनहगार अल्लाह के पास जाए तो ये सब होगा। लेकिन कुरान और सुन्नत मुझको और आपको एक मसला और बताते हैं और वो मसला ये है कि अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों की सजा देने का जो निजाम मुकर्रर किया है, अल्लाह ने जो सिस्टम बनाया है गुनाहों की सजा का, अल्लाह ताला के निजाम में और सिस्टम में सजा के मामले में भी आखिरत से पहले दुनिया है, यानी अल्लाह ताला आखिरत से पहले दुनिया में भी सजाएं देता है। अल्लाह ताला दुनिया में भी सजाएं देता है। अल्लाह ताला के पास गुनाहों की सजा का जो सिस्टम है वो ये कि बंदा जब गुनाह करके तौबा नहीं करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उन गुनाहों की सजा या तो दुनिया ही में दे देता है, दुनिया ही में इंसान को उसके गुनाहों की सजा देता है, या कभी अल्लाह ताला गुनाहों की सजा दुनिया में नहीं देता, आखिरत में अल्लाह ताला देता है। आप देखते हैं कई बार बड़े बड़े जालिम, बड़े बड़े जालिम, बड़े बड़े लुटेरे, बड़े बड़े जो है ऐसे लोग जो लोगों की जान माल इज्जत आबरू सबके साथ खिलवाड़ करने वाले और उसके बावजूद दुनिया में बहुत मस्त नजर आते हैं। एक आदमी ये सोचता है कि भाई छोटे मोटे गुनाह करके अल्लाह ताला दुनिया में सजा दे देता है, आखिर इसका वक्त कब आएगा? लोग पूछते हैं पता नहीं इसका वक्त आखिर कब आएगा। याद रखें कई बार अल्लाह ताला एक आदमी के गुनाह की सजा दुनिया में नहीं देता, आखिरत में देता है और ये अल्लाह आदमी के लिए ज्यादा बुरी बात है, इसलिए कि आखिरत का अजर सवाब दुनिया के मुकाबले में बहुत बड़ा है तो आखिरत का की सजा भी दुनिया के मुकाबले में बहुत बड़ी। किसी जालिम को, किसी खातिल को, किसी जानी को, किसी बदकार को, किसी लोगों की हमदर्दी करने वाले को अगर दुनिया में सजा नहीं मिल रही है ना, ये उसके साथ अच्छा नहीं, उसके साथ बहुत बुरा हो रहा है। तो बात सुनना आई तो मैंने कही, बात जो बताना चाह रहा हूं ये कि गुनाह की सजा कभी अल्लाह दुनिया में नहीं देता, आखिरत में देता है। और कभी कभार अल्लाह ताला के पास कुछ गुनाहों की सजा दोनों जगह होती, अल्लाह दुनिया में भी सजा देता है, अल्लाह आखिरत में भी सजा देता है। दुनिया की सजाएं सजा भी होती हैं और अल्लाह ताला की तरफ से एक तंबीह होती है, एक इशारा होती है, याद दहानी होती है कि तुम्हें ये जो सजा दुनिया में दी जा रही है इसलिए दी जा रही है कि तुम अपने गुनाहों को याद करके फौरन तौबा करो। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دون العذاب الاكبر لعلهم يرجعون। अल्लाह ने फरमाया कि हम इन्हें अजाब अकबर बड़ा अजाब देने से पहले अजाब अदना यानी छोटा अजाब हम इनको दे रहे हैं, आखिरत के अजाब का मजा चखाने से पहले दुनिया के अजाब का मजा हम इन्हें चखा रहे हैं। क्यों? लعلهم يرجعون, ताकि ये लोग लौट कर आए, ताकि ये लोग तौबा कर सके। भाइयों इन दो बुनियादी पैगाम के बाद तीसरा अहम पैगाम जो आज आपको देना चाहता हूं ये कि अपनी जिंदगी में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो दुनियावी सजाएं आती हैं इन दुनियावी सजाओं को पहचानने का सलीका सीखें। अल्लाह दुनिया में जो सजाएं देता है ना, इन दुआओं को, इन सजाओं को पहचानने वाले बने, अपने आप को
ऐसी गफलत की जिंदगी में जीने वाला ना बनाए कि जिन पर अल्लाह ताला के अजाब आते भी हैं, उन पे तकलीफें आती भी हैं, लेकिन फिर भी वो उसको नहीं पहचानते। ये अल्लाह ताला की तरफ से गफलत की मार जिन पे पड़ती, उनका तरीका ईमान वालों का ये तरीका नहीं है। अल्लाह ने फरमाया ना, فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि जब हमारी पकड़ उनकी जिंदगी में आई, जब हमने गिरफ्त की इन लोगों की, तो ये गिड़गिड़ाए क्यों नहीं। दुनिया में अल्लाह ताला मुझको और आपको अगर सजाएं देता है ना, तो ये दुनिया की सजाएं छोटी भी होती हैं और ये दुनिया की सजाएं तंबीह हुआ करती हैं कि तुम जल्दी से तौबा कर लो, ताकि सजा के बगैर अल्लाह तुम्हें माफ कर दे, तुम्हारी दुनिया में भी तुम्हें गुनाह की सजा ना मिले, तुम्हारी आखिरत में भी तुम्हारे गुनाह की सजा ना मिल सके। भाइयों, हमारी और आपकी जिंदगी का जो तीसरा अहम मसला, मैंने दो बातें पहले कही। पहली बात तो ये कि गुनाह करने से पहले ये एहसास कि मैं गुनाह करने जा रहा हूं, मुझे रुकना चाहिए, ये नहीं हमारी जिंदगी। दूसरी बात मैंने कही, गुनाह करने के बाद फौरन तौबा करने की आदत डालें, ये भी हमारी जिंदगी के अंदर नहीं। हम तो गुनाह करके भूल जाते हैं, नेकियां करके याद रखते हैं, जबकि होना तो उल्टा चाहिए। नेकी करके भूल जाओ कि नेकी याद रखकर मुझको और आपको फख्र नहीं करना है, इतराना नहीं, अपने आप को बहुत नेक समझना नहीं। जितना नेकियां भूलेंगे उतनी आजिज़ी रहेगी, और गुनाह जितने याद रखेंगे उतना हमारे हक में भला होगा, लेकिन हम भूल जाते हैं, अपने गुनाहों को भूल जाते हैं। दो बातें, और तीसरी बात ये कह रहा हूं कि आप और मैं इस दुनिया में अल्लाह ताला जब सजाएं उतारता है ना, तो इन सजाओं को पहचानने वाले हम और आप बने। मैं अपनी गुफ्तगू के इस मरहले में आपके सामने कुछ मुंतखब सिर्फ सजाओं का तज़किरा करूंगा कि इस दुनिया में गुनाहों की सजा कैसे कैसे मिलती, ताकि हम अल्लाह ताला की इस दुनिया में आने वाली सजाओं को पहचान सकें। आप अगर मैं गौर करेंगे ना, कुरान और सुन्नत मुझको और आपको बताते हैं, अल्लाह की तंबीहात सुबह शाम मेरी और आपकी जिंदगी में आती, रोजो शब अल्लाह तबारक व तआला अपनी सजाएं मेरी और आपकी जिंदगी में अल्लाह तबारक व तआला उतारता रहता है, भेजता रहता है, हम और आप उसको नहीं पहचानते। मैं आपके सामने कुछ सजाओं का तज़किरा करता हूं जो मुझको और आपको दी जाती हैं, लेकिन हम नहीं पहचान पाते। उन सजाओं में से एक बहुत बड़ी सजा है, अल्लाह ताला दी हुई कोई भी नेमत छीन ले। कोई भी नेमत अल्लाह ने दी हुई, वो नेमत अगर आपके पास बाकी नहीं रहती, वो नेमत आपके पास से छीन जाती है, आपको चौंकना होना चाहिए, मैंने कुछ तो गलत किया कि अल्लाह ने दी हुई नेमत मुझसे छीन ली। नेमतें क्या क्या है, नेमतें क्या क्या है जिंदगी में, सब कुछ नेमतें ही नेमतें। हमारा वजूद खुद अल्लाह ताला की नेमत, हमारी जिंदगी का हर लम्हा अल्लाह की नेमतों में जी रहे हैं। जिंदगी में अल्लाह की दी हुई कोई भी नेमत छीन जाती, पैसा छीन गया, दौलत छीन गई, शोहरत छीन गई, नाम छीन गया, कोई भी, अल्लाह ने औलाद दी वापस ले ली, कोई भी अल्लाह ताला ने नेमत दी वापस ले ली, हो सकता है कि यह अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश हो, और हो सकता है कि यह अल्लाह ताला की तरफ से सजा हो। आदमी को क्या करना चाहिए, जब भी कोई नेमत उसकी जिंदगी में घटती नजर आती है, आदमी को फौरन सोचना चाहिए, मैंने ऐसी क्या नाशुक्री कर दी, मैंने ऐसा क्या गुनाह किया, मैंने ऐसी क्या गलती की कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझसे ये नेमत छीन ली है। आदमी ये सोचे कि नेमत अल्लाह ने क्यों छीनी, कुरान और सुन्नत में अल्लाह ताला ने मुकर्रर ये बात बयान फरमाई कि अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी कौमों को मलिक सबा कल्ला ने तज़किरा किया, कौमे सबा कल्ला ने तज़किरा फरमाया। आप पढ़कर देखें, अल्लाह ने नेमतों से नवाजा था बनी इसराइल को, आप पढ़कर देखें बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ने नेमतें अता की थी, लेकिन वो सरकशी करते रहे, अल्लाह की नेमतों के बावजूद अल्लाह ताला को नहीं पहचाना, अपनी रविश दुरुस्त नहीं की, दी हुई नेमतें अल्लाह तबारक व तआला ने छीन ली। कौमे आद है, कौमे समूद है, अल्लाह ने कैसे ताकतवर इनको बनाया था, अल्लाह ताला की ना फरमानी की, अल्लाह ताला ने छीन लिया सब कुछ। आप और मैं भी अगर देखेंगे जिंदगी में बहुत कुछ हमसे छीनता है, बहुत कुछ हमसे छीना जाता है, जिंदगी में चैन और सुकून नहीं, मियां बीवी के रिश्ते में मोहब्बत बाकी नहीं रह गई, हमारे और आपकी औलाद पहले फरमा बरदार थी, अब ना फरमान हो गई,
हमारे और आपके मामला सब ठीक चलते थे, अब गड़बड़ाने लगे। कारोबार माशाल्लाह जमा जमाया ठीक ठाक चल रहा था, तरक्की कर रहा था, अचानक तरक्की रुक गई या फिर ये के फायदे के बजाय नुकसान होने लगा। अल्लाह ताला नेमतें कैसे कैसे छीनता है पता नहीं। लोग हमेशा आकर कहते हैं सब ठीक चल रहा था, पता नहीं क्या हो गया, पता नहीं मेरे कारोबार में क्या हुआ। अल्लाह के बंदे कारोबार में बाद में पहले ये देखो मेरी अपनी जिंदगी में क्या हुआ है। देखने की बात ये नहीं कि कारोबार में क्या हुआ, मार्केट में क्या हुआ, बीवी के अंदर क्या तब्दीली आई, बच्चों के अंदर क्या तब्दीली आई, पहले नंबर पे ये देखो हमारे अपने अंदर क्या तब्दीली आई कि जिसके नतीजे में अल्लाह ने उनको बदल दिया। सुभान अल्लाह भाइयों, ये इतनी बड़ी निशानी है कि आदमी अगर गौर करे, आप यकीन करें ये बात मुजर्रब है। आप देख लें कि आप अगर कोई गुनाह करते हैं, नमाज जोहर आपने बाजमात पढ़ी, जोहर के बाद आपसे कोई गुनाह हुआ, अक्सर आप देखेंगे असर की नमाज अल्लाह ताला या तो जमात से छोड़ा देगा या तकबीर तहरीमा नहीं मिलेगी या चार दो रकात छूट जाएंगे, कुछ तो होगा आपके साथ। अल्लाह ताला नहीं होता, अल्लाह ताला की तरफ से नेमती अल्लाह जो देता है ना, वो अल्लाह छीन लेता है, ये गुनाहों की सजा होती। इसीलिए जिंदगी में जब कभी किसी तकलीफ का एहसास हो ना, वो तकलीफ का एहसास एहसास गुनाह में बदल जाना चाहिए। कोई भी तकलीफ हो रही है तो सबसे पहले अपने आप को याद दिलाओ, मैंने ऐसा क्या गुनाह किया कि मुझसे यह तकलीफ छीन ली। ये आदमी को सबसे पहले पहचानना चाहिए कि यह कहीं अल्लाह की सजा तो नहीं है कि मेरे साथ इतना सब कुछ होने लगा है। आप यकीन करो इस अंदाज में हम सोचने लगेंगे ना, हमें अपने गुनाह भी याद आएंगे, तौबा की तौफीक भी मिलेगी। कब? जब गुनाहों की सजाएं जो दुनिया में आ रही हम और आप उनको पहचानने लगे। भाइयों, कुरान और सुन्नत से एक मसला और भी मालूम होता है। कभी कभार आप ये देखते हैं कि आप और मैं गुनाह कर रहे हैं, इसके बावजूद भी अल्लाह ताला दुनिया खूब दे रहा है। ये बड़ा अहम मसला है। देखिए, कभी ऐसा भी होता है, अल्लाह की सजा ऐसे भी आती है कि हम गुनाह कर रहे हैं और गुनाह के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला खूब नवाज रहा है। जैसे हमारे बहुत सारे भाई ये पूछते हैं, कुरान में अल्लाह ने कहा यमहकुल्लाहु रिबा, अल्लाह सूद को मिटाता है, लेकिन मैंने जब से सूद पे कारोबार किया है, सूद पे पैसा लेकर कारोबार किया, मेरे कारोबार में तो बरकत है, खूब तरक्की कर रहा है कारोबार। सजा कहां हुई, गिरफ्त कहां हुई? एक आदमी गुनाह पे गुनाह किया जा रहा है, लेकिन अल्लाह उसकी जिंदगी में खुशहाली ला रहा है, कामयाबी ला रहा है। कुरान और सुन्नत अगर आप पढ़ेंगे पता ये चलता है, कभी कभार अल्लाह ताला सजा ऐसे भी देता है कि गुनाह करने वाले को गुनाह की सजा देने के बजाय उसकी नेकियों का बदला अल्लाह दुनिया ही में उसे दे देता है। उसकी नेकियों का बदला अल्लाह उसे दुनिया ही में दे देता है। आप अगर नेक हैं, आप ठीक ठाक चल रहे, तौबा इस्तिगफार कर रहे, तरक्की हो रही, आप नेमत को नेमत समझिए, लेकिन आपकी जिंदगी में गुनाह बहुत है, नाफरमानियां बहुत है, सरकशी बहुत है, फिर भी दुनिया अच्छी हो रही है, खुश होने का नहीं डरने का मुकाम है अल्लाह के बंदों। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया रोजे कियामत अल्लाह ताला जहन्नमियों को बुलाएगा और बुलाकर कहेगा अधहतुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम अद्दुनिया, तुम कौन हो मालूम है? अल्लाह ताला ने तुम्हारी जितनी अच्छाइयां नेकियां थी उनका बदला अल्लाह ने दुनिया ही में दे दिया और तुमने वो सारे परत लिए, इस्तेमाल कर लिए। आज अल्लाह के पास सिर्फ गुनाह ही गुनाह है तुम्हारे, तुम्हारी नेकियों में से कुछ भी अल्लाह ताला ने बाकी नहीं रखा। अल्लाह ने कई कौमों का तज़किरा किया जिन कौमों के बारे में अल्लाह ने यही कहा फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही, जब उन्हें नसीहत की गई या दिहानी की गई लेकिन फिर भी वो लोग भूल गए, फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शै, हमने हर चीज का दरवाजा उन पे खोल दिया। आप ये देखते हैं ना कितने काफिर हैं जो अल्लाह के सख्त नाफरमान हैं लेकिन दुनिया उनको बड़ी अच्छी अल्लाह ताला दे रहा है। कितने ऐसे लोग हैं गुनहगार हैं, जालिम हैं, अय्यार हैं, मक्कार हैं, अल्लाह बहुत अच्छी दुनिया दे रहा है, ये क्या उनके साथ अच्छा हो रहा है? नहीं, हर इंसान की जिंदगी में खैर और शर होता है। आदमी बुरा होकर भी दुनिया अच्छी अगर अल्लाह दे रहा है तो फिर उसे समझ लेना चाहिए कि मेरी जो अच्छाइयां थी उसका बदला अल्लाह ताला मुझे दुनिया ही में दे दे रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह तबारक व तआला के पास मैं जाऊं तो मेरी कोई नेकी बाकी ना रहे और अल्लाह कहे गुनाह जो थे वो तो जैसे के वैसे लेकर आए हो, नेकियां जो कुछ थी उनके बदले में नेमतों का मजा लूट कर आए हो, आज तुम्हारे हिसाबों किताब में नेकियां बाकी नहीं रही, तो
तुम्हारे हिसाबों किताब में सिर्फ गुना ही गुना बाकी है, तो बताओ कैसे खटारे, कैसे घाटे का ये सौदा होगा, कैसे खसारे का ये सौदा होगा। दुनिया में सजा यूं भी मिलती है कि सरकशों पे अल्लाह ताला दुनिया खोल देता है, दुनिया की दौलत दे देता है, शोहरत दे देता है, नाम दे देता है, सब कुछ दे देता है। इसीलिए याद रखना, दुनिया के माल और दौलत के मेयार नहीं हमेशा कि अल्लाह ताला आप और उससे राजी है। कई बार ये अलामत हो सकता है कि अल्लाह ताला हम और आपसे नाराज है। और पहचानने का साबिता क्या है? साबिता यही देखो कि मेरी और आपकी जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी में गुजर रही, फिर भी अल्लाह दुनिया की दौलत हम पे लुटा रहा है। ये खतरे की घंटी है, कहीं ऐसा तो नहीं कि अल्लाह दुनिया ही में सारी नेमतें हमें लौटा रहा है। भाइयों, इस दुनिया में मिलने वाली सजाओं में से तीसरी सजा का मैं तज़किरा करता हूं। आप और मैं ये देखें, अचानक बैठे बैठे कुछ नहीं होता, तबीयत में एकदम गम है, तबीयत में कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, घर में बैठा हूं घर में बैठना अच्छा नहीं लग रहा है, कारोबार में जाके बैठा हूं कारोबार पे बैठना अच्छा नहीं लग रहा है, वहां से उठकर दोस्तों की मजलिस में आता हूं, महफिल में आता हूं, दोस्तों की महफिल में कुछ देर बैठता हूं, थोड़ी देर तक हंसी मजाक, लेकिन दिल वहां भी नहीं लगता है। मैं जहां जाता हूं अंदर से बेचैनी है, बेकरी है, जिंदगी मेरे बाहर सब कुछ है अंदर कुछ नहीं, बेइत्मीनानी है, परेशानी है, बेचैनी है, तो फिर समझना ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से गुनाह। इसलिए कि नेकी जो है वो सुकून है, अस्सिद्क व तमानीना, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सच्चाई सुकून और इत्मीनान का नाम है, तो झूठ बेइत्मीनानी का नाम। जिंदगी की ये जो बेइत्मीनानी मेरे और आपके अंदर रहती है ना, कई बार आप हो सकता है आप सोचते होंगे सुबह उठते हैं कुछ नहीं सब ठीक ठाक है, घर में कोई झगड़ा नहीं, कोई नाराजगी नहीं, सब ठीक है, लेकिन हमारे अंदर की दुनिया बड़ी बेचैन है, अंदर से बड़ी बेचैनी है। अल्लाह के बंदो, ये अल्लाह ताला की सजा की एक अलामत है कि आपको सबब मालूम नहीं लेकिन आपकी जिंदगी में चैन नहीं, आपको सबब नहीं मालूम है लेकिन आपको गम का एहसास हो रहा है, आपको सबब नहीं मालूम है लेकिन आपके अंदर बेचैनी है, आपके अंदर अंधेरा है, आपके अंदर बेइत्मीनानी है। आप ये समझना ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बड़ी सजाओं में से एक सजा है, बड़ी सजाओं में से एक सजा है कि आपकी जिंदगी में इत्मीनान नहीं और आपको पता नहीं चल रहा है कि अल्लाह ताला मुझे सजा दे रहा है, और आपको पता नहीं चल रहा है मैं क्यों ऐसे बेघर हूं, मैं क्यों ऐसे परेशान हूं, आपको पता नहीं चल रहा है। मेरे भाइयों, चौथी एक सजा का तज़किरा करता हूं। सलफ सालिहीन एक बात कहा करते थे, इन्नी लअरा शुम्म मासियती फी दाबती, और बास कहते थे इन्नी लअरा शुम्म मासियती फी ज़ौजती, कहते थे मेरे गुनाह की नहुसत को मैं अपने जानवर की सरकशी की शक्ल में देख रहा हूं। और एक असरफ में से बाज ने कहा, मैं अपने गुनाहों की सजा या नहुसत मेरी अपनी बीवी की सरकशी की शक्ल में देख रहा हूं। अच्छी खासी बीवी अचानक जबान दराजी करने लगे, अचानक तू तो मैं में होता रहा है, वो जो पहले गुस्सा करने पे सर झुका के रो के खामोश हो जाती, पलट के चली जाती, कमरे से निकल जाती, या कम से कम खामोश रह जाती, आज अचानक सीना तान के आपके सामने तो मैं पे आ रही है, या झगड़े की नौबत नहीं, वो जो आपकी खिदमत करती थी, आपका ख्याल रखती थी, आपकी जरूरतों का, अचानक आपकी तरफ से गाफिल हो जा रही है, आपका ख्याल नहीं रख रही है, आपकी तरफ तवज्जो नहीं दे रही है। इन्नी लअरा शुम्म मासियती फी ज़ौजती, मैं अपने गुनाहों की नहुसत अपनी बीवी की शक्ल में देख रहा हूं, मेरी बीवी की नाफरमानी की शक्ल में देख रहा हूं। अच्छा खासा जानवर जिसमें रोजाना आप सवार होते हैं, अच्छी खासी सवारी, अचानक खराब हो जाती है, हालांकि खराब होने का कोई इम्कान नहीं था। आप ये समझें, ये अल्लाह तबारक व तआला से आपके मेरे गुनाहों की सजा हो सकती है, ये अल्लाह ताला की तरफ से मेरे और आपके गुनाहों पर मेरी और आपकी गिरफ्त हो सकती है। इसीलिए अपने आप को इन गुनाहों से बचाने की कोशिश करो। हाजी ने गिरामी, अल्लाह तबारक व तआला की सजाएं जो मेरी और आपकी जिंदगी में आती हैं हमें पता भी नहीं चलता। अच्छा, अल्लाह ताला की सजाओं में से बहुत बड़ी सजा जिसको हम में से बहुत सारे लोग नहीं पहचान पाते, वो है दिल की सख्ती। दिल सख्त हो जाना, दिल सख्त हो जाने का मतलब क्या है? कुरान की बात सुनते हैं, दिमाग को समझ में आती, कान को अच्छे लगते हैं, लेकिन दिल बदलता नहीं, असल कबूल करता नहीं, बात समझ में आ रही, अल्लाह की बात, रसूलुल्लाह की बात, कुरान की आयत है, अल्लाह के नबी की हदीस है, समझ में आ रही है, वाकई कितना नुकसान हो सकता है, दिल पे कोई असर नहीं हो रहा है, दिल में अल्लाह का डर नहीं पैदा हो रहा है,
दिल में नेकी का जज्बा नहीं पैदा हो रहा, दिल में बुराई को बुरा समझने का एहसास मर गया है, अब बुराई करते हुए दिल में कुछ बुरा नहीं लगता है, नेकी करते हुए नेकी में मजा नहीं आता है, शौक नहीं होता, नेकी का मौका सामने होता है, नेकी का मौका हाथ में होता है, नेकी का मौका बिल्कुल हमारे सामने, लेकिन फिर भी हिस्सा लेने के लिए दिल आमादा नहीं होता। आप देखते हैं ना, अजान हो गई है, मस्जिद की तरफ आप आ रहे हैं, गली के नुक्कड़ पे एक आदमी बैठा है, उसके पास कोई काम नहीं, कोई काम नहीं, कोई मसरूफियत नहीं, मुसलमान है, उठकर मस्जिद में आके नमाज पढ़ के जाके चाहे तो दोबारा वहीं बैठता है, लेकिन फिर भी वहां से उठकर आने का ख्याल उसके दिल में पैदा नहीं होता। मेरे भाइयों, अल्लाह इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि इस दुनिया में अल्लाह ताला की तरफ से बंदों को जो सजाएं दी जाती हैं उनमें सबसे सख्त सजा यही है कि बंदे के दिल को अल्लाह सख्त कर दे। आप और मैं देखें कि मेरी और आपकी जिंदगी में ये दिलों की सख्ती कितनी है। आप बताओ, जितनी तकरीरें, जितने दर्स, जितने बयान हम आज सुन रहे हैं ना, आज से 20-25 साल बाद इतने सुनाने वाले लोग नहीं थे। अल्लाह के बंदों को महीने में, हफ्तों में कभी कोई सुनने सुनाने वाला मिल जाता। आज तो YouTube ने, Facebook ने तो इतनी आसानी पैदा कर दी, 24/7 24 घंटे, हफ्ते के 7 दिन, साल के 12 महीने, हर लम्हा जब चाहे आदमी के लिए सुनने का मौका, और सिर्फ मौका नहीं, अमलन हम आजकल पहले से ज्यादा सुनते हैं। ये सच्चाई है, पहले से ज्यादा दीन की बातें हम सुनते हैं, लेकिन क्या पहले से ज्यादा दीन की बातों का असर कबूल करते हैं, पहले से ज्यादा दीन की बातों पर हम अमल करते हैं? नहीं होता है। क्यों नहीं हो रहा है? कई असबाब हो सकते हैं, उनमें से एक सबब यह भी हो सकता है, शायद हमारे गुनाहों की कसरत ने, हमारे गुनाहों की सजाओं की तरफ से गफलत ने हमें उस मुकाम पे पहुंचा दिया है जहां हमने खुद के अपने गुनाहों को पहचानना छोड़ दिया और अल्लाह ताला की तरफ से आने वाली मिलने वाली सजाओं को हमने पहचानना छोड़ दिया। भाइयों, मैं अगर बोलता जाऊं, यकीन मानें अल्लाह ताला की जो सजाएं जो इस दुनिया में हमें नजर नहीं आती, बहुत सारी सजाएं, ऐसी बहुत सारी सजाएं हैं, मुझे सारी सजाओं का तस्करा नहीं करना। तीसरी अहम बात जो मुझे रखनी थी वो ये कि अल्लाह के बंदो, इस दुनिया में मिलने वाली अल्लाह की सजाओं को पहचान। जब हम सजाओं को पहचानेंगे तो इस सजा के पीछे जो अल्लाह की तंबीह है, अल्लाह की तरफ से जो हमारे और आपके लिए चौकन्ना करने वाला पैगाम है, उस पैगाम को हम और आप पहचान पाएंगे। आज की इस मुलाकात में, मजलिस में, सिर्फ 3 बातें मैंने आपसे कही, मैंने सिर्फ 3 बातें आपसे कही, हमारी और आपकी दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए गुनाहों से हमारा पाक होना जरूरी है, या कम से कम गुनाह कम से कम हो, घट जाए, या गुनाह हमारे अमाल नामे में ना रहे, ये जरूरी है। और अगर इस मकसद को हमें हासिल करना है तो कम से कम इन 3 बातों पे हमें मेहनत करनी पड़ेगी। सबसे पहले, गुनाह करने से पहले के एहसास गुनाह को अहमियत देना सीखो, ये इरादा बड़ा मजबूत होना चाहिए। गुनाह हमें दावत देगा लेकिन हम गुनाह की तरफ नहीं बढ़ेंगे, गुनाह हमें अपनी तरफ बुलाएगा फिर भी हम नहीं जाएंगे, चले जाए कि हम गुनाह को ढूंढते हुए जाएं, ऐसी गलती हम नहीं करेंगे, पहली बात। और दूसरी बात मैंने कही, गुनाह अगर हो जाता है फौरन तौबा करो, गुनाह को मिटाने खत्म करने के जितने असबाब किताब सुन्नत में दिए गए हैं उन असबाब को इख्तियार करने की कोशिश करो। और तीसरी अहम बात ये, इस दुनिया में अल्लाह ताला जो सजाएं देता है ना, जो तकरीहात, जो इशारे, जो अल्लाह ताला की तरफ से आगाही, अल्लाह ताला पहले से चौकन्ना कर रहा है, इनको पहचानने की कोशिश करें। गफलत, लापरवाही, लाउबालीपन, बेफिक्री और ये सब जिंदगी के दूसरे मामलात में जितनी नुकसान हो सकती है उससे कहीं ज्यादा नुकसान गुनाहों की इन सजाओं की तरफ से गफलत में मुझको और आपको उठाना पड़ता है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को गुनाहों के सिलसिले में किताब और सुन्नत की तालीमात को जिंदगी में हमेशा याद रखकर इनकी रोशनी में अपने आप को गुनाहों से बचाने और गुनाहों से पाक कर लेने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी और आपकी मगफिरत फरमाए, हमारे और आपके वालिदैन की मगफिरत फरमाए, तमाम मुसलमानों की मगफिरत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम का कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।